ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸਿਹਤ ਸੂਲਤਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਦਾਅਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀ ਪਰ ਜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਅੰਬਾਲਾ ਦੇ ਅੰਬਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੇਂਗੂ ਤੇ ਮਲੇਰੀਆ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਸ ਲਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਦੀ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਟ੍ਰੀਅਲ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਅੰਬਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਰਸਾਤ ਦੇ ਮੌਸਮ ਦੌਰਾਨ ਫੋਗਿੰਗ ਲਈ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ਰ ਆਣੇ ਅੰਬਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਾਲ ਡੇਂਗੂ ਨੇ ਕਹਿਰ ਮਚਾਇਆ ਪਰ ਇਸ ਸਭ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਰਵਈਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਟੱਲਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਸਥਿਤੀ ਉਹੀ ਹੈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਫੌਗਿੰਗ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਮੀਂਹ ਵੀ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਜਿਹੇ ਚ ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਮੀਂਹ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਮਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੋ ਕਿ ਡੇਂਗੂ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ-ਸਿੱਧਾ ਸੱਦਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ TCNM ਦੀ ਹੜਤਾਲ ਕਰਨ ਲਗਵਾ ਚੈਕਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਇਆ TCNM ਦੀ ਹੜਤਾਲ ਕਾਰਨ ਲਾਰਵਾ ਚੈਕਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਵੱਲ ਕੋਈ ਵੀ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਲੋਕ ਆਪਣਾ ਧਿਆਨ ਖੁਦ ਰੱਖ ਲੈਣ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਤੇ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਭ ਸਾਮ ਲਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਪਰ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਸੁਣ ਲਵੋ

मैडम जो हमारा एरिया सत्संग विहार है ठीक है जी सामने ऑपोजिट गणेश विहार यहाँ पर प्रॉब्लम पानी की है ज्यादा समस्या पानी की है हर थोड़ी सी बारिश आने के पर भी पानी इतना इकट्ठा हो जाता है ऐसे लगता है जैसे हम वेनिस सिटी में घूम रहे हैं फॉरेन कंट्री में बिना पैसे खर्च किए हुए ठीक है सब प्लाटो में पानी भर जाता है मच्छर मोटा मोटा आता है ठीक है किसी डॉक्टर की जरूरत नहीं पड़ती इंजेक्शन लगाते रहते हैं मच्छर ही आकर बड़े बड़े ठीक है जी तो हमारी यही समस्या भी सब प्रॉब्लम जो हमको इसको दूर किया जाएंगू का हाँ डेंगू आप तो फैलने का तो खतरा हाँ, हाँ, है है ही मैडम वो तो यही है, है वो तो हर साल ही होता है जो सफाई करानी चाहिए इनको डेवलपमेंट चार्ज के नाम पर जो कमेटी इतना मोटा मोटा पैसे ले रही है टैक्स ले रही है डेवलपमेंट बिल्कुल नहीं है ठीक है, है तो किया कुछ नहीं कोई छिड़काव नहीं किया गया सफाई तक नहीं होती मैडम यहाँ पर ट्राली नहीं आती कितने वो बार से नालियों में से कूड़ा निकाल के डेरी लगा जाते हैं उठाने वाला कोई आता नहीं बाहर मेन रोड पे आते हैं लेकिन हमारी गली के अंदर कोई नहीं आता वो फिर दोबारा पानी के फिर दोबारा उसी पानी में चला जाता है नाली के अंदर ही जितना भी कूड़ा कड़गट बाहर निकालते हैं ना गार से निकालते हैं दोबारा फिर उसी बारिश आने के बाद फिर दोबारा उसके अंदर चला जाता है नमस्कार जी मेरा नाम गौरव गौतम है सैनिटरी इंस्पेक्टर अम्बाला सदर मुंसिपल काउंसिल से हूँ अभी जैसे कि बरसाती सीजन चल रहा है अभी हमारे को संज्ञान में डेंगू का केस भी नहीं आया और जैसे ही हमें सीएमओ की तरफ से कोई पत्राचार जारी होगा या हमें कोई भी दिशा निर्देश दिए जाएंगे तो हम फोगिंग शुरू करवा देंगे नहीं अभी कोई केस ही नहीं है तो और ना हमें कोई दिशा निर्देश है सीएमओ की तरफ से देखिए स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी की हुई हिदायतें जो है हम लगातार पालन कर रहे हैं सरकार की तरफ से निर्देश आते रहते हैं डिपार्टमेंट की तरफ से निर्देश आते रहते हैं हम उनका अक्षर से पालन करते हैं हमारे पास किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है ना कि किसी आई वी फ्लूड्स की प्लेट की ब्लड की, की या फिर किसी मेडिसिन की अभी तक जो है स्थिति पूर्ण रूप से कंट्रोल में है और किसी भी सी एस सी बी एस सी के साथ से अभी ऐसा कुछ नहीं आया हमारे पास कि इतने नंबर ऑफ केसेज़ आ गए मलेरिया वेक्टर वेक्टरबोन डिजीज के लिए जो मेजर्स लेने चाहिए वो हम ले रहे हैं चाहे वो वाटर सैम्पलिंग थी पहले या फॉगिंग थी या जो फिश को हम तो मुझे फिश को डालते हैं या कहीं पे पानी लोगों को अवेयर करते हैं आईसी है तो वो तरफ़ से सरकार जो स्वास्थ्य विभाग है अपना काम पूरे तरीके से कर रहा है सिचुएशन पूरी तरह से कंट्रोल में है हमारे पास सभी तरह के डॉक्टर्स जो हैं वो बड़े दोनों तीनों जो बड़े हॉस्पिटल हैं हमारे वहाँ पे हैं और सी एस सी बी एस सी पर भी डॉक्टर्स अवेलेबल हैं तो जो आज की डेट में जो स्थिति है पूर्ण रूप से नियंत्रण में देखिए कुछ देखिए तो ऐसा जितना आपको पता है कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट इसमें नहीं आता लेकिन जैसे कि जो हम पब्लिक को अवेयर करते हैं जो लोगों को बताते हैं स्वास्थ्य संबंधी बातें बताते हैं जो आ, हमारे पास दवाइयों का स्टॉक होना चाहिए आई वी फ्लूड्स का स्टॉक होना चाहिए या आगे भी किसी प्रकार की जो भी जरूरत पड़ती रहती है वो हमारे पास सभी जो साधन हैं वो उपलब्ध हैं देखिए बचाव के लिए पानी के आसपास अपने इकट्ठा मत होने दें आपको सबसे पहले ये लोगों को बताया जाता है अगर हो दिन में जो है वो पूरी बाजू के कपड़े डाल के प्रेफर करना चाहिए और अगर मस्कीटो रिपेलेंट्स भी अपना जो भी घर में साधन है वो लगाने चाहिए और इससे अक्सर तो आ जाता है कि साफ़ सफाई रखें पानी किसी भी से घर के आसपास से ना इकट्ठा होने दें और किसी भी तरह से कोई दिक्कत होती है बुखार आता है अगर तो निकटतम स्वास्थ्य केंद्र से इमीडिएट अपना ट्रीटमेंट कराएँ वहाँ पे अपना टेस्ट कराएँ